जगुआर नॉट स्टार्ट। दोस्तों ये जगुआर है, आज मेरे पास जो आई है ये ओरिजिनल चाबी है, वर्किंग नहीं कर रही है इसके अंदर और मीटर पे ये साइन आ रहा है। एक छोटी सी एक मिस्टेक हो जाती है जिसके कारण ये बड़ी काफ़ी प्रॉब्लम क्रिएट होती है काफ़ी मैकेनिक भाइयों के साथ। तो अभी हम इसकी प्रोग्रामिंग करेंगे, मैं आपको इसका काम करके दिखाता हूँ। ये देख सकते हैं अब इसको मैं स्टार्ट करके फिर आपके सामने लेके आऊँगा, इसका काम करके फिर आपको दिखाऊँगा। दोस्तों जैसे कि मैंने आपको बताया था कि बैटरी हटाने से कितनी बड़ी प्रॉब्लम क्रिएट होती है, जिसका काम हम सुबह से लगे हुए थे। अब इसका काम हो चुका है, आप देख सकते हैं। ये अनलॉक, ये लॉक, ये अनलॉक। अब मैं आपको इसको स्टार्ट करके दिखाता हूँ। ये अपना काम हो चुका है। किसी भाई को अगर ऐसी प्रॉब्लम आती है कि बैटरी की वायर हटाने से गाड़ी स्टार्ट नहीं होती, तो आप विकास की पॉइंट में कांटेक्ट कर सकते हैं। मेरा नंबर स्क्रीन पर दिया हुआ है।